उत्तर प्रदेश के उन्नाव जिले के एक छोटे से गांव में एक पुराना लोग कहते थे कि आधी रात के बाद वहां से किसी के रोने की आवाज आती है। चलो हिम्मत दिखाते हैं। सच में? 12 बजे है। हाँ, अरे वही है। हाँ वो देखो। दोस्तों ने झांक कर देखा तो अंदर कोई दिखाई नहीं दिया, लेकिन पानी अपने आप हिल रहा था। हाँ देखो कैसे हिल रहा है। अरे पकड़ो, क्या हुआ? अगली सुबह गांव वाले पहुंचे, कुआं शांत था, पर चारों दोस्तों के पैरों के निशान कुएं के पास जाकर खत्म हो चुके थे। वह कहते हैं आज भी उन्नाव के उस गांव में आधी रात को कोई मदद के लिए पुकारता है। दोस्तों सब्सक्राइब कर लो, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। अभी सब्सक्राइब कर लो यार।